हेलो फ्रेंड्स, दिस इज माय कंप्यूटर हार्डवेयर का एक और नया वीडियो है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक और यहाँ पर डिफरेंट टाइप की वीडियोस बनाकर रखी हुई है। तो कभी भी हमारा जो वीजी केबल क्या होता है, किस तरह के कितने टाइप के अंदर हमारे वीजी केबल्स होते हैं, तो हर वीडियो के अंदर मैंने आपको अलग तरह के सिस्टम के बारे में समझा दिया था। पिछली वीडियो में आपको बहुत कुछ समझ गया वीजी केबल के बारे में, वीजी सिस्टम के बारे में। तो आज हम वीजी केबल का पूरा एक तरह का सिस्टम समझेंगे कि वीजी केबल क्या होता है, इसको और डिटेल में समझेंगे। यहाँ पर देख सकते हो। तो अगर ध्यान से देखोगे कि इस वीडियो में कुछ वीजी यहाँ पर PS55 सिग्नल के बारे में बताया था, और जो भी हमारे केबल्स के बारे में भी कुछ थोड़ा सा मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी थी। लेकिन आज के टाइम के अंदर ये पिछली वीडियो में आपको मैंने एडाप्टर के बारे में बताया था कि एडाप्टर क्या होता है, और एडाप्टर की सिस्टम के अलावा वीजीए से लेकर आप वीजीए टू एचडी में भी कन्वर्ट कर सकते हो, या डिस्प्ले पोर्ट में भी कर सकते हो। लेकिन इसके लिए आपको कन्वर्टर चाहिए होगा, एक अलग तरह का डिवाइस होता है। लेकिन वीजीए तो डीवीआई में जाना है तो आप एडाप्टर यूज़ कर सकते हो। तो ये अलग तरह का डिफरेंट डिवाइस का मैंने एडाप्टर्स बोले हैं यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हो कि वीजीए आउटपुट वगैरह के इंटरफेस वगैरह जो होते हैं, या फिर सिग्नल की बात की जाए तो ये डिफरेंट टाइप के एक्सटर्नल हमारे डिवाइसेस को, जो एनालॉग सिग्नल को यूज़ करने में जो मॉनिटर्स होते हैं, उसके लिए यहाँ पर। लेकिन आप लोग तो डिजिटल आपको जाना है तो आपको एक अलग तरह का कन्वर्टर डिवाइस लेना होगा, इसके बिना आपका काम नहीं हो पाएगा। तो आज हम बात करेंगे कि वीजीए केबल के बारे में। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब पर मैंने कुछ और नए चेंजेस किए हैं यहाँ पर मेरे चैनल के ऊपर। तो यहाँ पर आपको यहाँ आना है और यूट्यूब ओपन कर लेना है, या तो फिर आपके पास मोबाइल हो तो मोबाइल की एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है, और फिर यहाँ पर लिखना है कंप्यूटर नॉलेज एंड ट्रेनर। तो ये जो एक मेरा नाम चेंज कर दिया है मेरे चैनल का, क्योंकि ये आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आए। तो पहले यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे मैं ये एंटर करता हूँ नेम, तो मेरे सामने एक ये जो देख सकते हो कि सामने ये मेरा लोगो है चैनल का। तो जो पुराने मेरे वीडियोस है उसके लिए भी मैंने यहाँ पर जो है नेम पुराना रखा हुआ है, लेकिन अभी ये मैं पुराना नेम हटाकर देख सकते हो कि पुराने जो मेरे वीडियो से, या तो फिर आप कन्फ्यूज ना हो इसलिए यही मैंने रखा है। लेकिन आपको सर्च करना है इसी तरह से। तो ये एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन पर क्लिक करना है, जिससे जो भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा आपको पता चल जाए कि किस टॉपिक पर है। और यहाँ पर प्लेलिस्ट पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिलेगी। ओके, बहुत सारे अलग तरह की कोर्सेज मिलेंगे। प्लस यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक नॉलेज के लिए भी आपको मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक कंप्यूटर्स के लिए। तो मेन जो चीज़ें हैं यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ मैंने पहले आपको विंडोज 7 का बेसिक आपको प्लेलिस्ट ओपन करना होगा, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बेसिक कंप्यूटर्स के ऊपर क्लिक करके बताता हूँ। तो ये जो है यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी बताएगी किस तरह से ड्राइवर को इंस्टॉल करना है, विंडोज 7 के अंदर कौन कौन से फीचर्स है। जो नए कंप्यूटर को सीखना चाहते हैं या फिर उनको पता ही नहीं है कि क्या है यहाँ पर इन कंप्यूटर के अंदर, कंप्यूटर के सिस्टम के अंदर 7 विंडोज है, 8 विंडो 8.1 विंडो 10, इन सभी की मैंने प्लेस बना कर रखी हुई है। प्लस मैंने यहाँ पर देख सकते कि यहाँ पर क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है, किस तरह से इंस्टॉलेशन करना है, ये प्लेलिस्ट आपको मिलेगी। ओके, तो इस प्लेलिस्ट के अंदर भी आपको अलग तरह की इंफॉर्मेशन, ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो ये प्लेलिस्ट चेक कीजिए। सभी वीडियो पार्ट वाइज होती है, सभी वीडियो मेरी जो होती है वो इंफॉर्मेशन वाइज होती है। पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से है, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं, यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हो कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूज़र पर क्लिक करना है, यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
और जब तक आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं, तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि वीजे केबल के बारे में पिछली वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा बताया था, लेकिन आज के टाइम के अंदर ये थोड़ा सा मैं आपको डीपली बताऊंगा। तो वीजे केबल को जब बनाया गया था 1987 के अंदर, तो उसकी पोर्ट की सिस्टम बनाई गई थी, तब उसके अंदर काफ़ी डिफरेंसेस चेंजेस हुए थे धीरे धीरे। फिर 2001 के बाद उसके अंदर और अच्छी तरह से बेहतर उसको क्वालिटी चेंज की गई। तो वीजे केबल ये पुराना वाला वीजे केबल है, जैसे कि पुराने वाले जो सीआरटी मॉनिटर जो थे, ये कुछ इस तरह के इसके केबल यूज़ होते थे। लेकिन जैसे जैसे इसकी टेक्नोलॉजी चेंजिंग हो गई, लेकिन पिन भी वही और सिस्टम भी वही। तो ये वीजे केबल की कुछ फंक्शंस वगैरह जो यहाँ पर जैसे कि ये यहाँ पर जो आप देख सकते हो कि विजय केबल ये पुराना वाला एक तरह का, ये आप देख सकते हो कि हमारा जो है ये एक सीरियल पोर्ट का केबल है, जैसे ये सीरियल पोर्ट है। तो इस तरह का सीरियल पोर्ट को बनाने के लिए यहाँ पर वो विजय कनेक्टर जो जैसे कि यहाँ पर ये एक 30 वीडियो ग्राफिक एरे उसको बोला जाता है यहाँ पर। तो विजय केबल जो होते थे यहाँ पर जैसे कनेक्टर स्टैंडर्ड इस कनेक्टर यूज टू वीडियो आउटपुट, ये सीरियल पोर्ट देख सकते हो कि ये सीरियल पोर्ट का केबल है। और ये सीरियल पोर्ट के केबल के अंदर आपको ये वीडियो आउटपुट आपको मिलेगा। तो जैसे तो कि इसी के ऊपर से ये कुछ ओरिजिनली 1987 के अंदर IBM PS2 विजय ग्राफिक सिस्टम सेटअप की गई थी। इसी इसी को ध्यान में रखकर जैसे कि विजय और सीरियल पोर्ट, ये सीरियल पोर्ट का केबल है, जैसे कि सीरियल पोर्ट है। तो इस सीरियल पोर्ट को ही डिजाइन में ध्यान में रखकर यहाँ पर विजय सिस्टम बनाए गए थे। लेकिन मेन प्रॉब्लम ये थी कि इतने डिज़ाइन के अंदर, इतने शेप के अंदर, मतलब ये जो आप देखो कि इसका जो डिज़ाइन है कुछ इस तरह का है, लेकिन जेन ने ये सोचा कि इसके जो कम्युनिकेशन जो पिन्स है वो काफ़ी कम है, तो ऐसे में इसको इसी शेप में लाने के लिए कुछ इस तरह की ही यहाँ पर कुछ यहाँ पर केबल्स बनाया गया, जैसे कि ये डिज़ाइन किया गया यहाँ पर। तो यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो हमारा ही वीजीए पोर्ट का केबल है यहाँ पर इस तरह से। तो पुराने वाले जो केबल जो होते काफ़ी कम, लेकिन इसको हाई क्वालिटी के लिए बनाने के लिए भी यहाँ पे वीजीए सिस्टम है। तो ये वीजीए केबल जहाँ पर भी कुछ इस तरह से दिखाई देगा कि वीजीए केबल है। अब इसके अंदर सीरियल पोर्ट के अंदर सेम एज इट इज है, लेकिन थोड़ा सा फर्क है क्योंकि पिन्स ज़्यादा बड़ी है यहाँ पर। तो यहाँ पर जैसे कि जितने भी वायर्स है यहाँ पर, हर वायर का अपना अपना एक सिग्नल ले जाने का, उसको ट्रांसफर करने का काम है यहाँ पर। तो ये येलो वायर जो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये 12 वोल्ट का होता है यहाँ पर। ओके, और यहाँ पर जैसे कि सिग्नल्स वगैरह यहाँ पर जैसे तो ये जो सिग्नल्स जा रहे हैं यहाँ पर, कौन सा सिग्नल, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल सिग्नल्स, मैंने आपको बताया था पिछली वीडियोस के अंदर। अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस सभी देखी होगी तो आपको पता चल जाएगा कौन सी पिन कहाँ पर यूज होती है। लेकिन ये जो कलर ले जाने वाले तीन, ये जो जैसे कि 3 वायर है, उसके अंदर भी एक और वायर होता है। ओके, तो ये जो वायर की जो सिग्नल सिस्टम जो होती है इसलिए क्रिएट की गई है कि अगर कोई भी डेटा हमारा ट्रांसफर होता है तो वायर के थ्रू होता है या वायरलेस के थ्रू। तो 15 पिन इसलिए क्योंकि जब भी इसको डेवलप किया गया था IBM PS2 सीनियर के थ्रू PS55 की बात की जाए, तो यहाँ पर स्क्रू यहाँ पर जैसे कि ये जो PS55 के अंदर जितना 15 केबल यहाँ पर 15 यू कह सकते हो कि 15 सिग्नल्स ले जाने वाले छोटा सा एक पोर्ट है। तो इसको बनाया गया था, सीरियल पोर्ट को भी ध्यान में रखकर भी इसको बनाया गया था, तो काफ़ी ये फ्लेक्सिबल हो, रिमूव भी हो जाए, मूवेबल हो जाए, लेकिन यहाँ पर इसको कोई प्रॉब्लम ना हो यहाँ पर। तो इसके लिए इंस्टॉलेशन एलिमेंट करके यहाँ पर उसके ऊपर भी प्लास्टिक की सिस्टम इसी तरह से बनाया गया कनेक्टर ये या वीडियो आउटपुट दे सकते कि यहाँ पर ये जो हमारा सीरियल पोर्ट है यहाँ पर। ओके, और ये हमारा वीडियो केबल है, तो इसको भी कुछ इस तरह से ही बना गया है यहाँ पर। ओके, काफ़ी हाई लेवल की यहाँ पर मटेरियल यूज हुए हैं यहाँ पर, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं यहाँ पर। हमारे केबल्स जितने भी स्ट्रॉन्ग होते, जितने भी पावरफुल होंगे, उतने सिग्नल्स और कम्युनिकेशन अच्छा रहेगा। तो सीरियल पोर्ट मैंने आपको समझा दिया था, सीरियल केबल समझा दिया था क्या होता है, किस तरह से होता है। तो ये जो जैसे कि वीजे केबल है यहाँ पर स्टैंडर्ड कनेक्टर यूज और कंप्यूटर वीडियो आउटपुट दे सकते हैं यहाँ पर। तो आपको पता होना चाहिए कि केबल्स कितने लॉन्ग डिस्टेंस, जितना लंबा लॉन्ग डिस्टेंस होगा, जितना लंबा आपका केबल होगा, सिग्नल उतने ही वीक हो जाएंगे। तो ये अगर चाहो तो अगर आप सिल्वर पोर्ट की बात करो या वीजे केबल की बात करो, तो 15 पिन कनेक्टर वेंट टू और बिकम यूनिक
Unicores of on PCs as well many monitors. इसके अलावा भी बहुत सारे मॉनिटर्स के अंदर ये 15 पिन तो हो गई यहाँ पर उसी तरह से बनाया गया यहाँ पर। तो उसके अलावा प्रोजेक्ट जो होता है प्रोजेक्टर्स वगैरह जो होते हैं बड़े बड़े प्रोजेक्टर उसके अंदर भी यूज़ होता है। हाई डेफिनेशन टेलीविज़न जो सेट होता है हाई डेफिनेशन में जैसे मतलब कोई बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं इवेंट होते हैं। अगर आपने देखा होगा कि बहुत सारे अलग अलग जो सिंगर्स होते हैं या सिंगर्स जो होते हैं गाना गाते हैं या फिर जो भी होते हैं तो इसके पीछे जो एलईडी लाइट्स होती है या बड़ी बड़ी सिस्टम होती है हाई डेफिनेशन टेलीविज़न सेट के अंदर इसको लगाया जाता है एक डिवाइस के साथ। एक डिवाइस आता है तो इसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं इसकी बात कर रहा हूँ अभी अभी ये जो दूसरी हाई डेफिनेशन टेलीविज़न जो होते हैं उसके लिए भी उसको सिग्नल की बूस्ट करना पड़ता है। सिग्नल जितना स्ट्रॉन्ग करोगे उतना हाई डेफिनेशन मिलेगा। तो जैसे जैसे अगर आप ध्यान से देखोगे कि ये पहले 5 वोल्ट का था फिर धीरे धीरे इसको 12 वोल्ट का ये इसको बनाया गया यहाँ पर इसकी टेक्नोलॉजी चेंजिंग की गई और ये एनालॉग अभी भी एनालॉग सिग्नल पे ही काम करता है। उसका मेन खासियत ही यही है कि जो एनालॉग सिग्नल्स है तो एनालॉग सिग्नल्स पर काम करना चाहते हो तो कर सकते हो लेकिन उसको डिजिटल पे लाना है तो आपको यूज़ करना पड़ेगा कन्वर्टर को अलग तरह का डिवाइस मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा एक्सटेंडेड वीडियोस के अंदर। तो अब तक के लिए आपको पता चल गया होगा कि हमारा जो हाई डेफिनेशन टेलीविजन सेट्स जो होते हैं जो बड़े बड़े इवेंट्स होते हैं वहाँ पर प्रोजेक्टर जो होते हैं या फिर कोई भी ऐसे डिवाइसेस तो वहाँ पर वीजीए केबल हम यूज़ कर सकते हैं। तो सीधी बात करें कि हम सीरियल पोर्ट की ऊपर से ही यहाँ पर ये जो है यहाँ पर जैसे कि वीजीए केबल को भी अच्छी तरह से इसको अपग्रेड किया गया यहाँ पर। तो सीरियल पोर्ट बनाने का काम क्या था किस तरह से सीरियल पोर्ट आया वो भी आप उस वीडियो को देख के समझिए तभी आपको पता चलेगा वरना पता नहीं चलेगा। तो एग्जैक्टली 1 बाय 1 डिफरेंट टाइप के जो हमारे कम्युनिकेशन जो हमारे जो पिन्स होती है यहाँ पर हमारे ट्रांसफ़र करने वाले सिग्नल काफ़ी हाई लेवल के होते हैं। जब भी कोई इवेंट होता है या फिर जब भी कोई सेलिब्रिटी की तरह के यहाँ पर कुछ लोग जो होते हैं यहाँ पर अपना एक शो या कोई भी हमारा टेलीविज़न सेट्स होते हैं यहाँ पर तो हम क्या करते हैं उसके बैकग्राउंड में पिक्चर चलाते हैं वीडियो चलाते हैं। तो ये जो होते हैं वो काफ़ी उनके पीछे टीवी सेट्स या फिर उनके जो बड़ी स्क्रीन की सेट को देखोगे तो बहुत सारे केबल्स होते हैं वीजीए कनेक्टर्स होते हैं। वो सभी वीजीए कनेक्टर्स को सेट की तरफ यहाँ पर एक डिवाइस के साथ कनेक्ट किया जाता है। वो डिवाइस में आपको नेक्स्ट वीडियो पर समझेंगे एक्सटेंडर क्या होता है यहाँ पर। तो अगर आपके पास बड़ी बड़ी एलसीडी या एलईडी है और इसको हाई लेवल डेफिनेशन पर चलाना चाहते हो तो इसके लिए कौन सा डिवाइस होता है मैं समझाऊंगा बताऊंगा उसकी अगली नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो आपको वीजीए पोर्ट के थ्रू भी आप चला सकते हो जरूर नहीं कि HDMI से भी चलाओ लेकिन ये काफ़ी अलग तरह का होता है। लेकिन HDMI अगर आप चलाते हो तो उससे हाई लेवल का भी रिजोल्यूशन होता है मतलब उससे भी अच्छा है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे कि एक्सटेंडर डिवाइसेस क्यों लगाना पड़ते हैं एक्सटेंडर डिवाइसेस क्या होते हैं वीजीए के अंदर। तो तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। नेक्स्ट टाइम आई विल शो यू एक्सटेंडर्स के बारे में। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो आपको कोई भी क्वेश्चन हो और सभी वीडियो को पार्ट वाइज ही देखिए वरना आपको पता नहीं चलेगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। नेक्स्ट टाइम आई विल शो यू एक्सटेंडर डिवाइसेस। सो थैंक यू। देख सकते हो कि यहाँ पर और भी एक जैसे कि विंडो 10 के लिए भी अलग मैंने प्लेलिस्ट बना रखी हुई है। तो विंडो 10 के अंदर भी आप अलग अलग तरह की इन्फॉर्मेशन जैसे कि कि विंडोज 10 के अंदर भी तो विंडो 10 की भी आपको जानकारी मिलेगी यहाँ पर डिफरेंट टाइप की अलग तरह की विंडो 10 की यहाँ पर सीरीज है। ओके तो हर विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी सेटिंग्स होती है किस तरह की सेटिंग्स होती है विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी फीचर्स होती है ये भी रखा हुआ है यहाँ पर। ओके तो यहाँ पर आपकी विंडो 10 के अलावा कंट्रोल पैनल भी है। कंट्रोल पैनल के अंदर भी आपको जानकारी कंट्रोल पैनल क्या होता है। ओके और आप इसी तरह की कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स आपको ये इम्पोर्टेंट है ये अभी सीखिए और कंप्यूटर नेटवर्क का भी कोर्स कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पर। ओके तो जहाँ पर आपकी जिस फील्ड के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए साथ ही मैंने जीमेल किस तरह से बनाना जीमेल क्या है जीमेल पोर्ट फॉरवर्डिंग जीमेल सिस्टम जीमेल आईडी के अंदर क्लोनिंग किस तरह से करी जाती है यहाँ पर जीमेल के अंदर किस तरह से हम लेबल क्रिएट करते हैं यहाँ पर ये भी सिखाया मैंने यहाँ पर। ओके तो आगे जाके आप देख सकते हो कि और भी बहुत सारे यहाँ पर वीडियोस है विंडोज 10 के यहाँ पर। ओके तो मैंने
पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं, यहाँ पर हमें बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूजर पर क्लिक करना है, यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये पुराने आपके लिए। और कुछ में फ्रॉड कॉल वगैरह होते हैं, कुछ वेबसाइट, कुछ कमांड के अंदर क्या करना है, कम फायरवॉल किस तरह से यूज़ करना है, ये भी मैं बताया यहाँ पर। तो मैं आगे नेक्स्ट लेवल पर बताऊंगा। ओके, एंड्रॉइड का भी मैंने समझाया, एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन के अंदर क्या होती है, किस तरह से। तो वीडियो पर जैसे क्लिक कर तो बहुत सारे आपको वीडियोस मिलेंगी, लेकिन मैं कहूँगा कि आप प्लेलिस्ट में जाकर ही हर तरह के यहाँ पर वीडियोस को कंटिन्यू करें। ओके, तो सभी वीडियोस जो होती है पार्ट वाइज होती है। ओके, तो हर पार्ट के अंदर आपको अलग तरह की नॉलेज मिलेगी। ओके, और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कर सकते हो। अभी ये जो मेरा नेम है वो पुराना नेम है क्योंकि मैंने रखा हुआ है, लेकिन जो रियल नेम है आपको इस तरह से सर्च करना है यूट्यूब की प्लेलिस्ट के अंदर, आपके मोबाइल के अंदर, और आपके कंप्यूटर के अंदर भी आप यूट्यूब चलाते हो तो इस तरह से आपको कंप्यूटर नॉलेज ट्रेनर यही नाम एंटर करना है। लेकिन मैं पुराना नाम इसलिए रखा हुआ है क्योंकि आपको पता चले कि ये दोनों चैनल एक ही है मेरी। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। हैव अ नाइस डे। नेक्स्ट टाइम आई विल कंटिन्यू न्यू टॉपिक, मैं नए कंप्यूटर में कंटिन्यू करूंगा। ओके, तो थैंक यू।